हाँ प्यारे मित्रों, होली का उत्सव है अभी सभी के अंदर। होली मनाया जाती है भारत में बहुत सारा प्रेम भाव से। प्रभु श्री कृष्ण भी होली खेले, प्रेम बांटा, प्रेम दिया दुनिया को, जगत को। होली के समय सब दुनिया को ये मैसेज दिया गया कि दुश्मनी, वैरभाव, जलन, दूसरों के प्रति जो बुरी सोच है, दूसरों को क्षति पहुंचाने की जो भावना है, दशा और दिशा है, वो बदल दो। होली जैसे जलाते हैं उसमें अपना ये सभी दुर्गुण जला दो और हल्के फुल्के हो जाओ, तनाव रहित हो जाओ, एक मानवतापूर्ण जीवन जिए हम, प्रेम पूर्ण जीवन जिए हम। जाति पाति छोड़ दो, मेरा तेरा छोड़ दो। जो भी अंदर दुर्गुण है होली में शो कर दो। होली मनाया क्यों जाती है, ऐसा भी कुछ जिनको पता नहीं उनको प्रश्न पड़ता है, और बहुत लोगों को मालूम है क्योंकि ये चली आ रही होली भक्त प्रहलाद के समय से। हिरण्यकश्यप की बहन थी होलिका। हिरण्यकश्यप की बहन का नाम था होलिका, और भक्त प्रहलाद हिरण्यकश्यप बहुत सताया, दुखाया, मिटाना चाहा, आखिरी तो मिटाना ही चाहा। हिरण्यकश्यप ने बहुत उपाय किए। प्रहलाद भक्त जो थे प्रभु के, हिरण्यकश्यप के बेटे थे, मान लो ना, थे ही ना। अनेक उपाय, तेल की कड़ाइयों में भी डाला गया, पहाड़ों से गिराया गया, गर्म लोहे से ऐसा चिपकाया गया, न जाने इतना सारा कुछ आता है। बहुत यातना दी, भक्त प्रहलाद का नाश नहीं कर पाए। फिर होलिका हिरण्यकश्यप की बहन थी, भक्त प्रहलाद की पोवा लगती थी, पोवा जी हिरण्यकश्यप की बहन थी। होलिका बोले हिरण्यकश्यप को, भैया इतना सारा झंझट न करते हुए मुझे वरदान है, शायद ब्रह्मा जी का था वरदान है, उसमें मैंने वो तप करके ये वर मंगा है कि मैं मेरे गोद में किसी को भी लेकर बैठा दूँ और वो मंत्र का जाप करूँ तो वो जल जाएगा, मैं नहीं जलूंगी। होलिका बोलती है हिरण्यकश्यप भाई को, और अक्षरशः जो जलन तत्व रहते हैं और अपना तप का दुरुपयोग जो करते लोग, उनको कुदरत की ओर से न होने वाली भी अनहोनी हो जाती है। होलिका बोली कि भैया मैं गोद में बैठा लेती हूँ भक्त प्रहलाद को और वो मंत्र का जाप करती हूँ, वो जल जाएगा, आपका भी काल मिट जाएगा, आप भी खुश हो जाओगे और झंझट मिट जाएंगी। वो प्रयोग करते। होलिका ने प्रयोग किया, प्रहलाद को गोद में बैठाया, वो तो ईश्वर के भजन में, चिंतन में मग्न थे।
मुद्दल लाख बुरा चाहे तो भी क्या होता है, होता वही मंजूर है जो खुदा चाहता है ना। गोद में बैठा ली और मंत्र का जाप की और होलिका जल गई, भक्त प्रहलाद जला नहीं। वो शून्य मरे याचपा मरे, अनहत हो मर जई, राम सने नाम रे कई कबीर समझई। ईश्वर का जो भक्त होगा ना, उसको तुम मिटाने के लिए कितना भी कोशिश करो, मिटा नहीं सकोगे। प्रभु श्री कृष्ण से पूछा गया, प्रभु आप हंसते कब हो? बोले मैं तब हंसता हूँ मैं किसी को उठाना चाहूँ और उसको कोई गिराना चाहे, मैं किसी को बचाना चाहूँ और उसको कोई मारना चाहे, तब मैं हंसता हूँ। बोले मैं तो उसको मिटाना चाहता हूँ, मारना चाहता हूँ और तुम बचाना चाह रहे हो, तब मुझे हंसी आती है कि तुम भरम में। होलिका जल गई, प्रहलाद कीर्तन करते रहा। प्यारे मित्रों, दुनिया में जो जलन तत्व है वो खुद ब खुद दूसरों को मिटाने के चक्कर में खुद मिट जाते। इसलिए कभी भी ऐसी सोच न लाइएगा कि हम दूसरों को मिटाएं। ये मानवता नहीं है, ये सज्जनता नहीं है। किसी का भी भला चाहो तो तुम्हारा भी भला होगा, किसी का बुरा चाहो तो तुम्हारा भी बुरा होगा। तो ये होली जो मनाए जाती, फिर ये अभी जो होली खेलते लोग गाली देते होली में, जो अब होली का त्यौहार रहता है और मस्त रहते, कोई गांजा गांजा भांग वगैरह भी पी लेते, नशा कोई शराब भी पी लेते, कोई न कोई नशा कर लेते, उसमें फिर रंग नंबर भी गाली दे देते। होली होली को गाली क्यों दी गई थी? होलिका जो थी, क्यों उसने भक्त के साथ बुरा व्यवहार किया और वो जल गई, तब उसकी ठिठोली की कि दूसरे को तो जलाना चाहिए ना, अभी तो जल गई, उसको गाली दी, जैसे उसको बोला कुछ। तो अपन भी जो बोलते हैं ना, अपनी बोली भाषा थोड़ा सुधार कर बोलिएगा, कुछ भी नहीं बोलिएगा, होलिका के हिसाब से बोलिएगा, समझदारी से बोलिएगा। तो ये जो भाग वगैरह बोलते उसमें दो शब्द ऐसे इधर उधर बोलते हैं ना, होलिका के प्रति वो जैसा बोला गया। तो प्यारे मित्रों, आप लोगों को होली का ढेर सारी शुभकामनाएं। खुश रहो, प्रसन्न रहो, आनंदित रहो और मानवतापूर्ण जीवन जियो, भाईचारा पूर्ण जीवन जियो। मेरा तेरा छोड़ो, मत्सर छोड़ो, दूसरों के प्रति जलन वो छोड़ो, दैवी गुण अपनाओ, सज्जनता से जीवो। होली का जैसा जल गई वो, बहुत कितना क्या दिन हो गए, साल हो गए, युग हो गए उसको, आज भी उसको गाली लोग दे रहे हैं। उसी अंदाज में हमारा भी जीवन होगा तो हमको भी गाली देंगे, मुंह पर नहीं तो पिट के पीछे लोग देते। तो ऐसा प्रेम से रंग खेलिए, रंग उड़ाइए और हल्के फुल्के हो जाइए। बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं पूरे विश्व को, पूरे ब्रह्मांड को, सबको।